लाडले। गो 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 गो। कौन है तू? कैसा लगा मेरा मजाक? नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। लेकिन एक सेकंड, आओ माँ कसम। पहचाना मुझे? टुम टुम टेढ़ा हूँ। आप कौन? कहाँ लगाया फोन? ऐसा मत करो मेरी जान। क्या रे भिख मंगिया, क्या देख रहा है? हाँ अच्छा, हमको सिखा रिया है। अरे कहना क्या चाहते हो? मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। दारू नहीं रे बाबा, दवाई है। मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। ओह गॉड, एक बार दिला दे। हम करते हैं प्रबंध, आप चिंता मत करिए। तो करना।